हजरत आयशा कहती हैं फजर की अज़ान वही हुजूर की आदत थी, तहज्जुद पढ़ के थोड़ी देर सोते थे, फिर फजर के लिए उठते थे। तो कहते हैं मैंने हुजूर के खराटे सुने। ये खराटे को आप बुरा समझते हैं, सुन्नत है, लेकिन बहुत ऊंचे नहीं। वो बंदे को इलाज करवाना चाहिए नॉर्मल, यानी नाक की आवाज। तो कहते हैं हुजूर ने वुजू किए बगैर मस्जिद में चले गए, नमाज पढ़ाई। बाद में मैंने हुजूर से पूछा या रसूलल्लाह आपने वुजू ही नहीं किया? तो आप फरमाया हम अंबिया की आंखें सोती हैं, दिल नहीं सोता। तो अंबिया नींद की हालत में भी ना गाफिल नहीं होते हैं, चूंकि गाफिल नहीं हुए होते अंबिया इकराम नींद की हालत में, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें स्पेशल प्रोटोकॉल दिया हुआ है नींद के एतबार से कि नींद की हालत में उनका वुजू नहीं टूटता। अच्छा, हमारा वुजू नींद की हालत में क्यों टूट जाता है? हमें अपनी होश नहीं रहती।